एक बहू की पुकार से शिवजी उतर आए कैलाश से। जानिए पूरा चमत्कार। एक गांव था। गांव का नाम था अंधेरपुर। क्योंकि वहाँ सब कुछ तो था पर इंसाफ नहीं था। और उस गांव के आखिरी छोर पर एक टूटी सी झोपड़ी में रहती थी गौरी। नई बहू थी लेकिन किस्मत पुरानी जंजीरों से जकड़ी हुई। ससुराल वालों ने दहेज न मिलने पर उसे नौकर से भी बदतर बना दिया था। सारा दिन चूल्हे की आग में जूझती रहती थी और रात को आंसुओं में भीगती रहती थी। मगर हर सुबह वो सबसे पहले एक काम करती थी। घर के पीछे बने टूटे शिवलिंग पर एक लोटा पानी चढ़ा देती। न फूल न बेलपत्र, बस पानी। और बोलती, भोले बस एक बार देख लो मेरी तरफ। लोग हंसते थे। सास ताना देती, अब शिव तेरे लिए कैलाश से उतर आएंगे क्या। गौरी चुप रहती। मगर उसकी पुकार धीरे धीरे कैलाश तक पहुंच रही थी। और फिर एक रात जब सब सो रहे थे, गौरी भूखी थी। जले हुए हाथों में लोटा पकड़े शिवलिंग के पास बैठी थी। आंखों से आंसू टपक रहे थे। उसने कांपती आवाज में बस इतना कहा, अगर तू सच में है भोले तो अब आ जा। और उसी पल हवा थम गई। आकाश गड़गड़ाहट उठा। गौरी को कुछ दिखाई नहीं दिया पर एक सौम्य सी गूंज आई, मैं शिव हूँ, मैं सुनता हूँ और आज मैं खुद आ गया हूँ। सुबह जब गांव जागा, उस झोंपड़ी से एक अलग सी रोशनी निकल रही थी। लोग दौड़े। सास ससुर कांपते हुए भीतर गए और देखा गौरी के हाथ जले नहीं थे, उसके चेहरे पर शांति थी। चूल्हा जल रहा था लेकिन उसमें कोई लकड़ी नहीं थी और रसोई से आ रही थी बेलपत्र और चंदन की खुशबू। किसी ने धीरे से पूछा, ये क्या हो रहा है। गौरी मुस्कुराई और सिर्फ इतना कहा, भोले आए थे और वो कह गए हैं अब ये आंगन उनका है। तब से उस गांव में कभी कोई बहू अपमानित नहीं हुई। हर घर में सुबह सबसे पहले शिवलिंग पर जल चढ़ाया जाने लगा। क्योंकि सबने देख लिया था, एक बहू की पुकार से कैलाश हिल गया था। और कहते हैं आज भी अगर कोई बहू सच्चे दिल से बोले हर हर महादेव तो हवा में गूंजती है। मैं साथ हूँ क्योंकि उसने मुझे बेटे जैसा पुकारा है। और जब कोई मुझे बेटे की तरह बुलाता है तो मैं पिता की तरह उसकी हर तकलीफ़ें अपने माथे पर ले लेता हूँ। क्योंकि मैं शिव हूँ। ना दूरी देखता हूँ, ना ऊंच नीच, ना मंदिर ना माला। बस देखता हूँ एक सच्चा दिल, एक थरथराता हुआ विश्वास और एक ऐसी पुकार जिसमें स्वार्थ नहीं सिर्फ सुंदरता हो। उसी दिन जब वो बहू टूटी थी, जब उसके हाथ जले हुए थे, पैर छाले से भरे थे और आंसू तक सूख गए थे, फिर भी वो बोली, भोले तू ही मेरा सब कुछ है। अगर तुझे बेटा मानूं तो क्या तू आ जाएगा। तभी मेरे कैलाश में कंपन हुई। नंदी ने सिर झुका लिया। पार्वती ने मुझे देखा और मैं अपने त्रिशूल को छोड़ा उसकी चौखट की ओर चल पड़ा। क्योंकि उस दिन कोई पुजारी नहीं बुला रहा था मुझे, कोई ब्राह्मण नहीं, बल्कि एक माँ बुला रही थी अपने बेटे को। और तब से जब कोई बहू अपने आंगन में फटी साड़ी में भी शिवलिंग पर जल चढ़ा देती है तो मैं मालिक बनकर नहीं, बेटा बनकर आता हूँ। तू मंदिर जा या ना जा, पढ़ा लिखा हो या ना हो, मुझे घंटी से नहीं अपने रिश्ते से बुला।
क्योंकि अब मैं देवता नहीं, अब मैं उस हर बहू का बेटा हूँ जिसने मुझे ममता से बुलाया है। और आज भी जब रात को वो बहू अकेले में रोती है तो हवा में हल्की सी गूंज होती है, रो मत माँ, तेरा भोला आ गया है। और आज भी जब रात के तीसरे पहर में वो बहू चुपचाप आंगन के कोने में बैठकर अपना आंचल भीगने देती है, जब सब सो रहे होते हैं और बस चांदनी उसकी साथी होती है, जब वो अपनी सिसकियों को तकिए में दबा लेती है तो अचानक हवा रुक जाती है, घंटी नहीं बजती, कोई दीपक नहीं जलता, फिर भी एक एहसास उतरता है उसके पास, और कानों में एक धीमी लेकिन बहुत अपनापन भरी आवाज़ गूंजती है, रो मत माँ, तेरा भोला आ गया है, अब कोई तुझे रुलाएगा नहीं। वो चौंकती है, देखती है इधर उधर, पर कोई दिखाई नहीं देता। पर हाँ, आंगन में रखा दिया अपने आप जल उठता है और उसकी लौ नाचने लगती है, जैसे कह रही हो अब तू अकेली नहीं है। सुबह होती है और बहू जैसे बदल जाती है, चेहरे पर डर नहीं, आंखों में चमक, और आवाज़ में अब रुक रुक कर नहीं बल्कि विश्वास से निकल एक नाम भोले। और यही वो पल होता है जब पूरे गांव की हवा बदलने लगती है। जिस कुएं में पानी सूख चुका था वो अचानक भरने लगता है, जहाँ दुख था वहाँ अब सुकून उतरता है, जिस घर में ताने गूंजते थे अब वहाँ शिव नाम भी गूंज होती है। लोग पूछते हैं क्या कर दिया इस बहू ने, कैसे उसके आंगन में अब हर सुबह चिड़िया गाती है, क्योंकि लगता है जैसे उसके घर में खुद शिव बस गए हों। पर कोई नहीं जानता उसके शिवलिंग पर अब सिर्फ जल चढ़ता है, ना सोना, ना फूल, ना घंटा, बस एक आंसू और एक पुकार। और शिवजी हर रात उसके पास आकर कहते हैं, तू पुकारती रह, मैं आता रहूँगा, क्योंकि बेटा कभी माँ को अधूरा नहीं छोड़ता। कहानी यही नहीं रुकती है, क्योंकि हर गांव में, हर घर में, हर आंगन में कोई ना कोई ऐसी बहू है जो चुपचाप शिव को बेटा मानकर पुकारती है, और भोले हर बार उसी तरह चुपचाप हर दीवार के पार से उसके आंसू पोंछने चले आते हैं। हर हर महादेव।